हेलो गाइस, वेलकम बैक टू ए न्यू अनदर वीडियोस। पहले आप ये सुनो। अब ये जो आप फनी साउंड इफेक्ट सुने वो कहाँ से डाउनलोड करें और कैसे डाउनलोड करें जो कि फ्री हो और कॉपीराइट ना आए। मेरा कहने का मतलब है, आप जो रील बनाते हो, ब्लॉग बनाते हो या फनी कॉमेडी वाला वीडियो बनाते हो या किसी भी प्रकार का वीडियो बनाते हो, जो फनी साउंड इफेक्ट यूज करते हो वो कहाँ से डाउनलोड करके यूज करें जो कि फ्री भी होगा और कॉपीराइट भी ना आए और आपका बाद में आपका चैनल मोनेटाइज भी कोई दिक्कत ना हो। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कहाँ से डाउनलोड करें और कैसे यूज करें। सिंपल अपने फोन पे गूगल पे चले जाना है, क्रोम या कहीं भी जा सकते हैं। गूगल ओपन किया, सर्च करूंगा माई इंस्टेंट। माई इंस्टेंट ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है उसमें क्लिक करूंगा। देखिए वेबसाइट खुल गया। यहाँ पर जितने भी साउंड इफेक्ट है वो सब ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट है और ये फ्री है और नो कॉपीराइट वाला है। देखिए आप प्ले करके भी देख सकते हैं। आप सिंपल क्या करना है, ये जो रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करना है। इस बटन पर क्लिक करना है। देखिए देखिए ये सब ट्रेंडिंग वाला है। उसको मैं डाउनलोड करके आपको दिखाती हूँ। ये जो फा वाला साउंड इफेक्ट है मैं डाउनलोड करूंगा। देखिए ये जो फा लिखा है उसके ऊपर क्लिक करूंगा। देखिए खोल गया, डाउनलोड लिखा है उसके ऊपर क्लिक करूंगा सिंपल। देखिए क्लिक किया और डाउनलोड हो गया। मैं डाउनलोड पर जाकर आपको दिखाती हूँ। डाउनलोड कर गया, डाउनलोड पर जाकर दिखाती हूँ। देखो डाउनलोड कर गया। देखिए फा वाला साउंड इफेक्ट है। ये सिंपल आपके फोन पे फाइल मैनेजर पर चला जाएगा। देखिए फाइल मैनेजर पर ओपन किया, उसके बाद म्यूजिक पर गया। देखिए आ गया है ऊपर डाउनलोड होकर। मैं प्ले करके आपको दिखाती हूँ। देखिए तो डाउनलोड हो गया। उसका यूज़ कैसे करना है, सिंपल कुछ नहीं। आप कोई भी वीडियो एडिटिंग आप जैसे कि कैपकट हो गया, वीएन हो गया, इंसर्ट हो गया, आप ओपन कर लेना। आप जो भी है आपके पास, मेरे पास वीएन है, मैं वीएन ओपन करूंगा। देखिए ओपन हो गया। आप कोई भी एक वीडियो सिलेक्ट कर लेना जो भी एडिटिंग कर रहे हैं। मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर सेट करना चाहूँगा वो जो, देखिए ओपन हो गया, टाइमलाइन ओपन हो गया। मैं यहाँ पर वो जो साउंड इफेक्ट डाउनलोड किया है यहाँ पर यूज़ करना चाहूँगा। देखिए सिंपल म्यूजिक पर गया, म्यूजिक पर जाके देखिए एक बात, सभी एडिटिंग आपका अलग फीचर होता है। मैं वीएन यूज करता हूँ तो सिंपल मैं फाइल मैनेजर पर चले गया। उसके बाद वो जो ये फाइल वाला साउंड इफेक्ट है मैं उसको सिलेक्ट करके सेव कर दिया, वीएन पर सेव करके वीएन पर कर दिया। देखिए सिंपल म्यूजिक पर क्लिक किया, उसके बाद माई म्यूजिक पर क्लिक किया। देखिए वो ऑटोमेटिक वहाँ पर सेव हो गया। मैं यूज़ करके आपको दिखाती हूँ। देखिए म्यूजिक, उसके बाद माई म्यूजिक, उसके बाद माई म्यूजिक इसमें जाएगा माई म्यूजिक। देखिए वो फाइल वाला आ गया है। उसका यूज सिंपल यूज करेंगे, यूज पर क्लिक करेंगे, सिंपल यूज पर क्लिक करके ठीक कर देंगे। देखिए आ गया है। देखिए यूज कर लिया। आप जाके डाउनलोड करके यूज करें, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये सब फ्री है, कॉपीराइट भी नहीं आएगा। तो एक बात बताना चाहती हूँ, सभी आपका एडिट में अलग अलग फीचर होता है। मैं वीएन आप यूज करता हूँ तो आपको मैं वीएन में ऐड करके दिखाया। तो आप जिस भी आप यूज करते हैं आप आपके हिसाब से देख लेना वो कैसे ऐड होता है। तो हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना। अगले वीडियो में मिलते हैं। गुड बाय।